हिरण की कामताग गाग है, वो भी खुला है नया मंदिर केदारनाथ। मैं गया ना उसमें भाई का थे भीतर। अगर इच्छा हो अंदर तक ऐसा दिखाना तो बताइयो भाई, घर तक घनी दूर ना है, मात्र 4-5 किलोमीटर दूर है, तो मैं कदे भी आ जाऊंगा। समझोगे घर के पास में ही है, बिल्कुल खुला रोड है, बिल्कुल कभी किसी भी टाइम आ सकूँ यहाँ पे मैं कहते हैं ना पंडित जी कि मन में भगवान रखो भाई, प्रतिमा तो बस एक जरिया होता है उन तक कनेक्ट करने का। वो असली की तो भाई वो रिप्लेसमेंट हो नहीं पाएगी, पर ये है कि जो भाई वहाँ तक ना जा सकता हो, यहाँ पर आकर अपनी मन की इच्छा पूरी कर सके भाई। और जो टेक्निकल वाला रेप्लिका ही होगी केदारनाथ भगवान की कॉपी करके यहाँ रख दी होगी, तो अच्छा है भाई, मन कनेक्ट होना चाहिए। बाकी तो सारी चीज़ें अपनी जगह सही है। ये देखो, ये हो रहा केदारनाथ मंदिर बैनर दिख जाएगा तब ना भाई रोक के अपने सीधे हाथ पे पड़ेगा, और बुराड़ी के अंत आओगे तो उल्टा हाथ पे पड़ेगा भाई तुम देखो।